Ghosh, your mentor for MA Political Science, and today we are going to talk on Locke, the Western political thinker. And these are the topics we are going to discuss. And so let's begin with the introduction. John Locke was born in England in the year 1632 and his death was in 1704. उनके जो parents थे they were Protestant traders and they were sympathetic towards the parliamentarian and towards Whig party. जॉन लॉक ने उस टाइम पे 1688 में ग्लोरियस रेवोल्यूशन को भी देखा था. उस टाइम पे देयर वाज अ एस्टैब्लिशमेंट ऑफ लिमिटेड कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस उस टाइम पे दिया गया था रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी को. देयर वॉज यूरोपियन सेटलमेंट इन अमेरिका एंड देर उस टाइम पे बहुत ज़्यादा कैपिटलिज्म बढ़ता जा रहा था एंड फ्यूडलिज्म कम होता जा रहा था. देन एंड लॉक ने बहुत ही ज़्यादा पढ़ाई लिखाई भी की हुई थी. ही हैज स्टडीड लिटरेचर, मेडिसिन, फिलोसफी, केमिस्ट्री, थियोलॉजी एंड ही वाज आल्सो एक्टिव इन विग पार्टी. लॉक ने ऑल्सो कंट्रीब्यूट किया था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कैलिफोर्निया का फॉर्मेशन होने में. लॉक को कहा जाता है गाइडिंग एंड स्पिरिचुअल फादर ऑफ 18th सेंचुरी. देन व्हाट इज द पॉलिटिकल फिलोसफी ऑफ लॉक इन स्टेट ऑफ नेचर. उन्होंने बोला स्टेट का नेचर क्या है, दैट परफेक्ट फ्रीडम एंड इक्वालिटी. सबके पास परफेक्ट फ्रीडम और इक्वालिटी है, रीजन है, तर्क करने की शक्ति है और रैशनल भी है. एंड ये सब पावर उनके पास कैसे आता है, नेचुरली आता है, बाय गॉड, बाय नेचर, बाय बर्थ ओनली दे हैव नेचुरल राइट्स. बाय वर्ड ओनली वी कैन अंडरस्टैंड दैट नेचुरली उनके अंदर ये सब कुछ है. In absence of universally accepted law, then अगर universally accepted कोई law नहीं होगा, everybody will can go on their own will, they will have their own liberty to do things, then there can be conflict and world like situation. So to remove this world like situation only there was a requirement of sovereign community by transferring some of their right. some उन्होंने बोला था, सम में क्या क्या नहीं आएगा, राइट टू लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी, वो उनके पास बाय बर्थ, बाय नेचर, बाय गॉड उनके पास है, जो कि दे विल नॉट गिव अप दैट राइट्स. Like in case of Hobbes, we have seen that Hobbes has given importance to self-preservation, that self-security is the supreme important thing and nobody can take away that right. Similarly, likewise, लॉक ने कहा था दैट राइट टू लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी एक ऐसे ऐसे राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स है, यू कैन से दैट कैन नॉट बी टेकन अवे फ्रॉम anyone, not even by the sovereign community, not even by the government. पॉलिटिकल कम्युनिटी देन बाय मेजोरिटी विल सेट अप द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट में क्या होगा, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव होगा. लेजिस्लेचर सुप्रीम होगा एंड एग्जीक्यूटिव विल बी सबऑर्डिनेट टू लेजिस्लेचर. गवर्नमेंट जो होगा दैट विल बी नॉट एब्सोल्यूट. एट हॉब्स ने बोला था जैसे एब्सोल्यूट पावर होगा, लॉक ने एब्सोल्यूट पावर नहीं दिया था. गवर्नमेंट विल बी बॉन्डेड बाय द कॉन्ट्रैक्ट, बाय द सोशल कॉन्ट्रैक्ट एंड विल हैव टू फॉलो द सिविल लॉज. सिटीजन्स के पास भी राइट होगा अगर गवर्नमेंट उनके विशेष के अगेंस्ट जाता है. इफ गवर्नमेंट ट्राइज टू टेक अवे पीपल्स राइट टू लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी, देन द citizens can protest against it. Then we will talk on the two treatises of government. तो लॉक्स का फेमस बुक है जॉन लॉक का. इसका दो पार्ट है. फर्स्ट ट्रिसाइज जो बुक है इसमें इन्होंने लॉक ने क्रिटिसाइज किया है सर रॉबर्ट फ्लिमर्स के थ्योरी को. रॉबर्ट फिल्मर्स ने अपना बुक लिखा है पैट्रियार्की. इन्होंने इसमें बोला है कि दैट डिवाइन, देयर इज डिवाइन राइट ऑफ किंग, दैट स्टेट एक डिवाइन फॉर्मेशन है, मतलब दैवीय फॉर्मेशन है. भगवान ने ही स्टेट को बनाया है, भगवान के बेटे है किंग और किंग ही रूल करते हैं. तो डिवाइन थ्योरी है ये, इनका कहना है ऐसे. द स्टेट इज पैट्रियार्क का मतलब बिग फैमिली ऑफ गॉड ओनली. एंड एडम जो पहले किंग थे, एडम जो थे वो किंग थे पहले, और वो सो अकॉर्डिंग टू फिल्मर स्टेट को उन्होंने बिग फैमिली ऑफ गॉड बोला, एडम को पहले किंग बोला जो कि भगवान के बेटे हैं. सो नेक्स्ट देयर विल बी जो किंग्स दैट विल बी एयर ऑफ एडम ओनली, सिंस एडम इज द फर्स्ट किंग, एडम वाज द फर्स्ट मैन देयर. एडम के पास एब्सोल्यूट अथॉरिटी था, तो बाकी जो किंग्स होंगे उनके पास भी एब्सोल्यूट अथॉरिटी ही होगा. फिल्मर ने क्रिटिसाइज किया था
सोशल कॉन्टैक्ट थ्योरी को भी उन्होंने इसको इलॉजिकल बोला है कि अगर ये कॉन्सेंट सोशल कॉन्टैक्ट थ्योरी इज formed of course by the people for the people and by them only, so it is by the consent of the people, but it is by the consent of the people of that time. तो जो नेक्स्ट उनके जो जनरेशन होंगे, एयर्स होंगे, वो अब क्यों फॉलो करेंगे इस थ्योरी को? सो ऐसे बोलते हुए इस थ्योरी को उन्होंने इलॉजिकल बोला और हेरिडिटी को लॉजिकल बोला। और इसको लॉक ने फिर क्रिटिसाइज किया कि थ्योरी ऑफ स्टेट इज क्रिएटेड बाय गॉड इज नॉट करेक्ट, इज रॉन्ग। देयर आर मेनी किंग्स एट दिस टाइम दैट सब सब किंग तक भगवान के नहीं हो सकते, एयर नहीं हो सकते एडम के सब कोई, and so it is not logical according to Locke. He rejected is this theory. He said that absolute authority of state is also not there. He cannot give absolute authority to the state. So, according to him, that state is not a family. It is a family of families. State it itself at a large level you cannot call it a family. It is a family of families. In family, he compared that authority of father, authority of king cannot be compared to the authority of father. Since father in a family, you the children will of course follow the father because they are dependent on father. But in in the citizens, sorry, in a state like situation, the citizens will is not completely dependent on the state, so they will not follow the state absolutely. Then second thesis, what is the second thesis? It outlines Locke idea for most civilized society. एंड लॉक ने स्टेट ऑफ नेचर के में बात किया है, स्लेवरी, प्रॉपर्टी, रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में बात किया है इसमें।